अस्सलाम वालेकुम। तो ये कि आज हमारे शहर में बारिश हो रही है, बहुत ही प्यारा मौसम है। तो मैंने सोचा ये आपको भी दिखा दूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मेरी पहली और वीडियो है नए चैनल पर, प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरी आने वाली वीडियो भी ऐसी होंगी नेचर से भरपूर। तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पूरा देखिएगा।